ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نذير له ولا مثال له ولا مثل له لا معين له ولا وزير له ولا مشير له ونشهد أن سيدنا ومولانا وسندنا وكبيرنا ونبينا وهادينا ومرشدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون وقال الله تبارك وتعالى وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا
إن الله هو التواب الرحيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشهدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حيان عثمان، وأقصاهم علي رضوان الله تعالى نما جمعين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود شريف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دوسرے سپارے کی دو آیات مقدسہ اور سورہ توبہ گیارہویں سپارے کی ایک آیت مقدسہ اور دو احادیث مبارکہ پڑھی گئی ہیں. پروردگار عالم ان آیات مقدسہ کا ترجمہ اور تفسیر بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور بعد ازاں ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس لیے کہ بات ساری کی ساری عمل کی ہوتی ہے. کلمہ طیبہ ہماری زبان کی نوک میں رہتا ہے، وہ جماعت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک ایمان ہی ایمان تھا، ان کے رگوں میں ان کے خون کے قطروں میں ایمان بسا ہوا تھا. یہی وجہ تھی کہ ان پر بڑی بڑی آزمائشیں آئیں، انہوں نے خندہ پیشانی سے اسے قبول کیا یہ سمجھ کر کہ یار اگر اس میں میرا مالک راضی ہے تو پھر میں بھی راضی ہوں. ارے اگر مالک ناراض ہے اور پھر وہ مالک بھی دکان کا مالک نہیں، پلازے کا مالک نہیں، شوروم کا مالک نہیں، وہ مالک مالک کائنات ہے اور اس کا محبوب شہین شاہ کائنات ہے. اگر وہ ہم سے ناراض ہو گئے تو جائیں گے کدھر؟ ہمارے پلے کچھ نہیں بچتا. اور پروردگار عالم کے ہاں
जिसका मकाम और शान ज्यादा होती है तो आजमाइशें भी उन पर उसी हिसाब से आती हैं। अगर हमारे पल्ले ईमान नहीं तो हमारी आजमाइशें ना होने के बराबर आती हैं। और फिर मैं ये समझ बैठता हूं मैं तो अल्लाह को बड़ा महबूब हूं, हो वो मुसलमान, अंदर उसके कलमा मौजूद हो, ईमान मौजूद हो ही नहीं सकता कि फिर अल्लाह की तरफ से आजमाइशें ना आए। लेकिन दुआ किया करो इलाहुल आलमीन हमें आजमाइशों से, इम्तिहानात से बचाएं। वरना हम कमजोर हैं, हमसे बर्दाश्त नहीं। और उन लोगों पर आजमाइशें ऐसी आई कि खानदान का खानदान कुर्बान हो गया, फिर भी वो कहा करते थे इलाही तो हमसे राजी है, फिर भी वो अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा करते थे या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आप हमसे राजी हो, अगर आप राजी हैं तो सारी दुनिया आपके कदमों पे लाकर कुर्बान कर दिया जाए। इसलिए कि वो जानते थे कि आज हमारे पास कलमा मौजूद है, हम सहाबा कहलाते हैं, हमारे तज़किरे अल्लाह ने कुरान में किए, खुदा हमें सलाम करता है, ये सारा का सारा सदका सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। और मेरी कमेटी निकल आए, मैं समझता हूं कि मेरा ये हक था। मैं नमाजें जो पढ़ता हूं, रोजाना कुरान की जो तलावत करता हूं, अब खुदा की जिम्मेदारी हो गई थी कि मुझे कोई मुश्किल पेश ना आने दे। हालांकि अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम से किसी का मकाम, किसी को शर्फ को ऐसा हासिल नहीं हो सकता जो हजरत अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम को अता खुदा ने फरमाया था, इसके बावजूद भी हजरत यहया अलैहिस्सलाम को आरे से चीर दिया गया, दो पीस कर दिए गए। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने एक दिन नहीं, एक साल नहीं, 950 साल मारे खाई। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम 18 साल ऐसे शदीद बीमार रहे। अरे हम अमरूद खरीदे, हम कोई फल खरीदे, हमें कीड़ा नजर आ जाए, हम दीवार पे पटक के मारते हैं। ये वक्त का नबी, वक्त का पैगंबर है, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम है। रवायात में आता है कि सारे बदन में जिस्म का कोई हिस्सा ऐसा नहीं था सवाए जुबान के कि जिस जिस्म के हिस्से पे कीड़े ना पड़ गए। कोई कीड़ा गिर जाता, वक्त का पैगंबर उठाकर उसी जगह पर फिर रख लेते, और यार जब मेरे जिस्म की गजा मेरे रब ने तेरे लिए बना रखी है फिर नीचे क्यों छलांगे मारता है। फिर भी दुआ फरमा दी, दनादार गब्बा हूं अन्नी मसनी शैतान बिनु सुबिवाजाब। अठारह साल के
बाद अय्यूब अलैहि सलात व सलाम ने फिर भी शफा के लिए अपने रब से ही इल्तजा की है। साढ़े 900 साल नू अली सलात व सलाम ने पत्थर रखा है, वक्त का नबी है, वक्त का पैगंबर है, मर्दों ने मारा, औरतों ने मारा, बच्चों ने मारा। हजरत अंबिया किराम अलैहिस्सलात व सलाम ने अल्लाह के नाम की खातर मारे खाई है। इतनी बड़ी सख्त आजमाइश आ गई, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बीवी रहमत कहने लगी, अय्यूब अलैहिस्सलाम अब 18 साल हो गए, एक लम्हा भी ऐसा नहीं, एक सेकंड भी ऐसा नहीं है, एक लम्हा भी ऐसा नहीं है जिसमें हमने सुख का सांस लिया हो। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, और रहमत तू भूल गई, मैं वक्त का नबी हूं, मैं नहीं भूला। 60 साल मुझे कोई बीमारी नहीं लगी, 60 साल मेरे सर दर्द भी कभी नहीं हुआ, अब 18 साल हो गए बीमारी में, फिर क्या हुआ? क्या मैं 18 साल जो खुदा ने मुझे सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमा रखी थी, क्या मैं उसे भूला दूं? आजमाइशें आ रही हैं, नबियों पर आजमाइशें आई, अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम पर आजमाइशें आई। मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर आजमाइशें आई। कुरान ऐलान कर रहा है, वला नब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ। ओ मेरे बंदो, याद रखना, आजमाइशें आएगी, इम्तिहान से दौर से गुजरना पड़ेगा। मैं तुम्हें कभी खौफ की आजमाइश में मुबतला करूंगा, काफिरों का खौफ तुम्हारे दिलों में आ जाएगा। आज कितने मुसलमान हैं जो कहते हैं अमेरिका से हम नहीं बिगाड़ सकते, हम चाइना से नहीं बिगाड़ सकते, बर्तानिया से नहीं बिगाड़ सकते, यूरोप से नहीं बिगाड़ सकते। ओ खुदा की कसम, कभी एक मर्तबा तो कह दे मैं अपने रब से नहीं बिगाड़ सकता, आमना के लाल से नहीं बिगाड़ सकता, मक्का के दुर्रे यतीम से नहीं बिगाड़ सकता। सारी दुनिया जाती है तो चली जाए, मैं अपने महबूब से नहीं बिगाड़ सकता। मेरा रब हमसे नाराज हो गया, फिर कहां जाएंगे? दुकान पे करोड़ों का माल मौजूद होगा, बैंक बैलेंस अरबों में होगा, नई नई गाड़ियों का मॉडल चेंज करेगा, सारी दुनिया में तेरा नाम होगा। अगर ईमानी जज्बा मौजूद नहीं, दौलत मौजूद है, पैसे मौजूद है, बीवी मौजूद है, बाल बच्चे मौजूद है, पलाजों का मालिक हो, मार्केट का मालिक बन गया है, लेकिन फरमाया, ओ मेरे बंदे, मैं तुमसे सुकून छीन लूंगा, चैन नहीं आएगा, रात को चैन नहीं, दिन को चैन नहीं, सारी दुनिया की दौलत जमा कर ले, तुम्हें चैन सुकून नसीब नहीं कर सकते। वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ। खौफ
खौफ की आजमाइश है, तरह तरह की आजमाइशें आएंगी। وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ فرمائے کہ بھوک کی آزمائش ہے، بھوک لگی ہوئی ہے، تیرے دسترخوان پر بیسیوں کھانے موجود ہے، मुरगन खाने मौजूद है, दस्तरखान सजा हुआ है, तरह तरह की मशरूबात मौजूद है, तरह तरह के खाने मौजूद है, लेकिन दिल भी कर रहा है उठाकर खाने लगा, फौरन ख्याल आ जाता है मेरे डॉक्टर ने मुझे मना कर रखा है, मेरे हकीम ने मुझे मना कर रखा है, अगर ये खाएगा शुगर हाई हो जाएगी, अगर ये खाएगा ब्लड प्रेशर तेरा हाई हो जाएगा, अगर ये खाएगा तुझे हार्ट का मर्द लाइक हो सकता है। मेरे बंदे कितनी बड़ी आजमाइश है, अरबपति तो इंसान है, तरह तरह के खाने मौजूद है, लेकिन एक लुकमा भी खाने की तौफीक नहीं। सबको खिला रहा है लेकिन खुद नहीं खा रहा। दोस्तों की दावत कर रखी है, सबको दावत दे रहा है खाओ लेकिन खुद नहीं खा सकता। فَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ। कभी भूख की आजमाइश है और कभी माल में कमी की, कभी सीजन लग गया कभी मंदे आ गए, कभी किस हालत में कभी किस हालत में। फरमाया ये आजमाइशें आ रही हैं। वो जमाते सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अजमाइन थे, माल आया माल चला गया, कम आया ज्यादा आया, कभी फिक्र ना की, सिर्फ एक ही फिक्र थी नबी की मोहब्बत ना जाए, नबी का दामन ना जाए, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत दिल से ना निकले। कितने अल्लाह वाले ऐसे गुजरे, पहनने के लिए सही कपड़ा भी नहीं, पांव में सही जूता भी नहीं, लेकिन खुदा की कसम वो अल्लाह के बन गए थे, अल्लाह उनका बन गया था। और याद रखना, मैंने कितने ऐसे बुजुर्गों के वाकयात किताबों में पढ़े कि जो आदमी बचपन में 8-10 साल की उम्र है, 8-10 साल की उम्र में हराम माल की बात तो अलग रही, जो मशकूक माल भी इस्तेमाल न करता हो वो बड़ा होकर कितना बड़ा बली बना होगा। हजरत मौलाना मोहम्मद जमशेद रहमतुल्लाह अलैह रायबन के सीनियर तरीन बुजुर्ग थे, हजरत मौलाना मोहम्मद जमशेद रहमतुल्लाह फरमाने लगे
मेरी जब उम्र 8-10 साल की थी, घर में मैं नई चीज देख लेता, कोई खाने पीने की नई चीज देख लेता, कोई घर में खाने के अलावा भी कोई नई चीज देख लेता, मैं उसे इस्तेमाल ना करता जब तक तस्दीक ना कर लेता ये कहां से आया। खाना खाने लगे, दस्तरखान पर कड़ी आ गई, घर वालों से पूछा 8 साल की उम्र, ये कड़ी घर में तो नहीं पकी, आज घर में आलू अंडे अंडा प्याज बना हुआ है, ये कड़ी कहां से आई। ये नहीं कहा माशाल्लाह जज़ाकअल्लाह माशाल्लाह। घर वालों ने कहा कि फलां घर ने, जैसे हम नहीं बनाते, कोई अच्छी चीज बनाते हैं तो पड़ोस में हम देते हैं, ऐसे ही फलां घर से आ गई। हजरत मौलाना मोहम्मद जमशेद रहमतुल्लाह फरमाते हैं, मैंने वो कड़ी नहीं खाई जब तक तस्दीक ना हो जाए, जिस घर से कड़ी आई है उस घर के मालिक का कारोबार क्या है। उसका बिजनेस क्या है, कारोबार क्या है, वो करता क्या है। जब पता चल जाता कि उनका कारोबार मशकूक है, जब तक तस्दीक ना हो जाती उस वक्त तक 8-10 साल की उम्र में हजरत मौलाना मोहम्मद जमशेद रहमतुल्ला खाना नहीं खाते थे। फिर अल्लाह ने वो मकाम दे दिया, मौलाना जमशेद बन गए, फिर वो मकाम मिला, 7-8 मरतबा सरकार का दीदार हुआ। अरे हराम खाने वाले, सूद खाने वाले, हराम खिलाने वाले, हराम माल जमा करने वाले, बच्चों को हराम खिलाने वाले, अरे तुम्हें तो गुलकार ही ख्वाब में आ सकते हैं, अल्लाह का बनी ख्वाब नहीं आता कि जाए कि आमना का लाल आ जाए। दीदार उसे नसीब होता है सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कि जिसका खाना पीना हलाल हो। हराम खाने वाला उसको दीदारे मोहम्मद हो जाए सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। चलते चलते बात याद आ गई, मैंने 3 मरतबा या 4 मरतबा पहले अर्ज कर चुका हूं, और मेरे ख्याल में वाकया भी नहीं कहा हजरत मौलाना मोहम्मद जमशेद रहमतुल्लाह का। दोस्तों को याद होगा मैंने अर्ज किया था खतीब इस्लाम हजरत मौलाना अब्दुश्शकूर दीनपुरी, यार क्या कहना चाहिए, जरा ऊंची आवाज से कह दो, वो तो बेचारे फौत हो गए, ऐसा ना कहो वो तुमसे कर्ज लेने नहीं आएंगे। अपने बयान में फरमाया, फरमाने लगे मैं बावजू बैठा हूं, मस्जिद में बैठा हूं, मिंबरे रसूल पे बैठा हूं, अगर मैं ये बात जो बताने लगा हूं ये झूठ हो, खुदा मुझसे अपना इलम छीन ले। हजरत मौलाना अब्दुश्शकूर दीनपुरी रहमतुल्लाह फरमाने लगे मराई बहन के कैसे बुजुर्ग को जानता हूं, जिनको 30 साल से मुसलसल हुजूर का दीदार हो रहा है, 30 सालों में 1 मरतबा भी नागा नहीं।
और मुसलमान लोग इंसान कितना खुशकिस्मत इंसान होगा, वो कितना बड़ा वली होगा, वो कितना बड़ा आलिम होगा, वो कितना बड़ा अल्लाह वाला कितना बड़ा होगा। खुदा की कसम जिनको 30 साल से मुसलसल आमना के लाल का दीदार हो रहा है, शाने औलिया अल्लाह, शाने औलिया अल्लाह। तो कुरान कह रहा है वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ वल जौइ वनफ्सिन मिनल अम्वाल वल अन्फुसि वस्समरात। मैं तुम्हें आजमाऊंगा, कभी कैसे आजमाइशें आएंगी, कभी किस तरह की आजमाइशें आएंगी। जो आजमाइशों पर पूरा उतरे सबर का मुजाहरा करे, वबेला ना करे, चीखो पुकार ना करे, बड़े से बड़ा ही सदमा क्यों ना आ जाए, बड़े बड़ा दुख क्यों ना आ जाए, बड़ी बड़ी तकलीफ क्यों ना आ जाए, फरमाया के सबर का मुजहरा करो। फरमाया अल्लदीना इजा साबतुम मुसीबा कालो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। कोई मुसीबत आ जाए, कोई दुख आ जाए, मातम ना कर, अपने कपड़े ना फाड़, चार पाइयां उल्टियां ना कर, अपने गिरबान ना फाड़, सबर का मुजाहरा कर। जैसे इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला ने सबर का मुजाहरा किया है, अपनी आंखों के सामने लाशें तड़पती हुई नजर आ रही थी, लेकिन फिर भी सबर का मुजाहरा किया है। एक दिन आएगा परवरदिगार आलम आजमाइशों इम्तिहानों पर पूरा उतरने की वजह है, परवरदिगार आलम तुम्हारे लिए आसानियां पैदा फरमा देंगे। सहाबी रसूल है ग़ज़वा तबूक है, मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमा दिया, ओ सहाबा तैयारी करो, मुख्तसरन ये की तैयारी हो गई। काफले चल पड़े, 3 सहाबे किराम जो मालदार थे, पैसे वाले थे, सवारियां भी बड़ी अच्छी तेज सवारियां थी, घोड़े थे, उन्होंने प्रोग्राम बनाया कि हमारे लिए वहां पर पहुंचना को मुश्किल नहीं, बाकी साहब के नाम ऊंटों पे जा रहे हैं, हम घोड़ों पे जाएंगे, हम अगर 1 आध दिन लेट भी चले तो उनसे पहले पहुंच जाएंगे। बस वो चलते चलते प्रोग्राम ऐसा बना, इनकार नहीं हुआ, ये नहीं कि हम नबी का हुक्म नहीं मानेंगे, हो सहाबा हो सहाबी और हुक्म नबी का ना माने, उनका जी सवारियां तेज है, अगर ये लोग सुबह चलेंगे और हम रात को भी चले तब भी उनसे पहले पहुंच जाएंगे।
तैयारी मुकम्मल थी, बसुसी हो गई। जैसे अगर हम प्रोग्राम बनाए कि चलो असर की नमाज जमात से ना पढ़े, घर में पढ़ लेते, मेहमान आ गए, अब नमाज पढ़ने का प्रोग्राम है, इरादा भी है, लेकिन सुस्ती हो जाती है, एक नमाज नहीं बल्कि कई नमाजें रह जाती हैं, अब पढ़ता हूं, अब पढ़ता हूं, अब मेहमान जाएंगे पढ़ता हूं, जो ही पोजीशन ऐसी ही पोजीशन सहाबाए किराम की हो गई, अभी निकलते हैं, अभी निकलते हैं, फिर वो वक्त देखते नहीं, चलो दो चार घंटे के बाद चले जाएंगे, फिर भी उनसे पहले पहुंच जाएंगे। बस प्रोग्राम जो बना रखा था वो पाया तकमील तक ना पहुंचा सके, हत्ता के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस भी आ गए। तीन सहाबा थे, उनमें एक हजरत काब थे रजी अल्लाह तआला अन्हु, काब बिन मालिक। अब अगर मैं तीनों का तذکرہ करूं तो वक्त काफी दरकार होगा। मैं एक सहाबी हजरत काब बिन मालिक रजी अल्लाह तआला का तذکرہ करने लगा हूं, तवज्जो से सुनोगे तो हकीकत सामने आ जाएगी। इतला मिल गई कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो वापस भी आ गए और हम जाने की तैयारी कर रहे थे। मस्जिद नबी में मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाए, मुनाफिकीन आ गए, अपने आप को मुसलमान जाहिर करने वाले मुनाफिक कहने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, किसी ने बहाना लगाया मेरी बीवी बीमार थी, किसी ने बहाना लगा दिया मेरे बच्चे बीमार थे, किसी ने बहाना लगा दिया फला मसरूफियत की वजह से जा ना सका। इमाम अलंबिया ने किसी मुनाफिक को रोका नहीं, फरमाया हां मैंने तुम्हें माफ कर दी, जाओ, मैंने तुम्हारी माजरत कबूल कर ली। थे वो मुनाफिक, और मुनाफिकीन के बारे में कुरान ऐलान कर रहा है, इन्नल मुनाफिकीन फी दरकिल असफल मिनन नहार वलन तजिद लहुम नसीरा, जहन्नम के सबसे निचले तबके में ये मुनाफिक जाएंगे। अपने आप को मुसलमान जाहिर करने वाले, अंदर से मुसलमान नहीं, फरमाया जहन्नुम के सबसे निचले तबके में जाएंगे। हजरत काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपनी बीवी से मशवरा कर रही है, ओ मेरी सोजा बताओ अब मैं क्या करूं। मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से पूछेंगे कि क्या बता ग़ज़वे तबूक में क्यों नहीं गया। वो भी बीवी थी सहाबी की, खामत सहाबी है और बीवी सहाबिया है। कहने लगी एक तो पहुंच नहीं सके, बस एक बात का ख्याल रखना, नबी के सामने जाकर झूठ ना बोलना वरना तेरा बेटा गर्क हो जाएगा। हम जैसे घर का माहौल होता है, तरह तरह की पट्टियां पढ़ाई जाती, बस कह देना थे मजबूरी थी, कह देना जी मेरी बीवी अस्पताल में थी,
बस कह देना फला उधर था फला उधर था। साहबिया कहने लगी ख्याल रखना नबी के सामने जाकर झूठ बोलना ईमान से हाथ धो बैठोगे। फिर मैं क्या करूं, कहने लगी जाकर सीधी बात कर देना। पेपर गुराम था इनकार नहीं, जिहाद का मैंने इनकार नहीं किया, पहुंचने का प्रोग्राम भी था। भाई यार रसूला सुस्ती हो गई, लेकिन सहाबी फरमाते हैं मेरे दिल में बार बार ख्याल आ रहा था कि अगर मेरे नबी ने मुझे माफ ना किया फिर क्या होगा। जनाब सैयदना काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद नबी में तशरीफ ले आए, मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सामने तशरीफ फरमाते हैं। हजरत काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सबसे पिछली सब में जाकर बैठ गए। मुझ पर क़यामत टूट पड़ी जब हुज़ूर ने इशारा करके मुझे पास बुला लिया। हजरत काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं मैं कांप रहा था, सख्त सर्दियों की रातें थी, मुझे पसीने आने शुरू हो गए। मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को करीब बुला लिया, फरमाया काब बता तूने मेरा ऐलान सुना था कि नहीं। जय नहीं कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुझे पता नहीं चला। हजरत काब फरमाने लगे मैं झूठ नहीं बोल सका, मैं जानता था नबूवत की जुबान से एक मरतबा नहीं, मैंने कई मरतबा सुन रखा था। मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब इंसान झूठ बोलता है उसके मुंह से ऐसी बदबू निकलती है अल्लाह के रहमत वाले फरिश्ते उसे एक मील दूर भाग जाते हैं। मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कहाँ बता क्यों नहीं गया। तबूक के मकाम पर मैं तेरा इंतजार करता रहा, हजरत काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आंखों में आंसू आ गए। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, यहां पर बात ध्यान में रखना, यह भी नहीं कहा एक ही जहाज में लेट हुआ हूं या रसूलल्लाह बदर में नहीं पहुंचा, ओहद में नहीं पहुंचा, फला फला जंग में मैं नहीं पहुंचा। सहाबी रसूल ने किसी जिहाद का किसी मैदान जंग का बदर का ओहद का किसी और मैदान जंग का जिक्र नहीं किया। मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब पूछा क्यों नहीं गए, अल्लाहु अकबर, सहाबा फरमाते हैं हुजूर की कलाम में लोभ होता था। पैगंबर जो होते हैं वो बार लोभ होते हैं और फिर नबूवत की जबान सहाबा किराम के अलावा कोई और समझ सकता है। नबी के गुफ्तगू का अंदाज ही ऐसा था कि क्या फरमाते हैं आज मरा, आज मुझ पर क़यामत टूट पड़ी कि हुज़ूर फरमा रहे हैं मैं पहुंचा हूं, सारे सहाबा पहुंचे हैं तुम क्यों नहीं पहुंचे।
या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, इनकार नहीं प्रोग्राम था, बस मार खा गया अपनी सवारी की वजह से कि मेरी सवारी बड़ी तेज है, मैं पहुंच जाऊंगा या रसूल्ला, बस सुस्ती हो गई। प्रोग्राम बनाते बनाते ये वक्त आ गया कि आप वापस भी तशरीफ ले आए। या रसूल्ला सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं झूठ नहीं बोल रहा, प्रोग्राम था, बस ये बात हो गई, सुस्ती हो गई। जो बच्चा ज्यादा काबिल हो वो सबक में एक अटेम्प्ट भी हो जाए उस्ताद बर्दाश्त नहीं करता कि यार तू पढ़ने वाला बच्चा है, एक अटकन तेरी क्यों है, इसका मतलब ये है तूने सही पढ़ा ही नहीं। सारे सहाबा काबिल तरीन सहाबा थे, सारी दुनिया से अरबों इंसानों से खरबों इंसानों से परवरदिगार आलम ने चुन चुन कर 1,44,000 सहाबे किराम हीरे खुदा ने अपने महबूब को अता फरमाए। इमामुल अंबिया ने फरमाया, ओ काब आइंदा मुझसे कलाम ना करना, हजरत का फरमाते हैं मुझ पर क़यामत टूट पड़ी, मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया मुझसे कलाम न करना। वो चला जा यहां से, चला जा मेरे सामने भी ना आना, हजरत का फरमाते हैं फौरन सांस में पड़ गया, अब कहां जाऊं। अगला ऐलान इमामुल अंबिया ने फरमा दिया, ओ सहाबे किराम, ओ अबू बकर सिद्दीक, ओ उमर, ओ उस्मान, ओ अली, ओ तलहा जुबैर, ओ साद इब्ने अबी वक़ास, ओ सहाबे किराम, आइंदा काबिल मालिक से किसी ने बात नहीं करनी। ओ सहाबे किराम, मैं तुम्हें हुक्म दे रहा हूं काब से कोई लेन देन भी ना करे, काबिल मालिक से तो रिश्ते नाते भी ना जोड़े। मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया, मेरे रब ने मुझे हुक्म दे दिया, ऐलान कर दिया जाए, और मेरे महबूब काम से आप भी कलाम ना करना, और मेरे महबूब सारे सहाबे किराम को, सारे मोमिन सहाबे किराम को हुक्म दीजिए काबिल मालिक से कोई बातचीत ना करे। जनाब सैयदना काबिल मालिक ने अल्लाह ताला ने फरमाते हैं मैं रोते रोते मस्जिद से बाहर आ गया, मैं मदीना तैयबा के बाजार से गुजरता हूं, मदीना तैयबा के ताजरों ने मुंह फेर लिया, मैं मुसलसल रोते जा रहा हूं, सोशल बाइकॉट हुजूर की तरफ से हो गया है, मैं कहां जाऊं, सारा मदीना मुझसे कलाम नहीं करता। साहबी ने यही नहीं सोचा कि चलो बाइकॉट हो गया, चलो अब तो मुझे नमाज़े मुआफ है ना, अब मुझे क्या जरूरत है मस्जिद में जाने की। हजरत क्या फरमाते हैं, नबूवत के ऐलान के बाद भी मेरी एक नमाज भी कदा नहीं हुई,
मैं पांचों नमाज़ें मस्जिद नबी में अदा करने जाता था, 40 दिन मुसलसल एक मर्तबा भी नबी ने मुझसे कलाम नहीं किया, 40 दिन मुसलसल किसी सहाबी ने मुझसे कलाम नहीं किया। जनाबे सैयदना अबू कतादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो हजरत काब के कदम लगते हैं, अबू कतादा की खिदमत में चले गए। जनाबे सैयदना अबू कतादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को जाकर हजरत काब बिन मालिक ने सलाम किया, कतादा ने जवाब नहीं दिया। साहबी फरमाते हैं जब मस्जिद में आता था, यहां तक फरमाया कि मैं पिछली शाम में था हुजूर नमाज पढ़ रहे थे, सब जा रहे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं नमाज में ही त्रिश्मी आंख से देखता था, सरकार का दीदार करता था, सलाम फेर कर हुजूर जब साहबे किराम की तरफ चेहरा अनवर कर लेते तो मैं त्रिश्मी आंख से हुजूर की तरफ देखता था। और कई मरतबा ऐसे हुआ जब मैंने त्रिश्मी आंख से हुजूर की तरफ देखा तो हुजूर मेरी तरफ देख रहे थे, जब मैंने चेहरा हुजूर के सामने किया हुजूर ने चेहरा अनवर फेर लिया। एक रिवायत के मुताबिक 40 दिन लगे, एक रवायत के मुताबिक 50 दिन लगे। तीनों सहाबा ने अपने आप को मस्जिद नबी के सतून के साथ बांध लिया था। तौबा इस्तग़फ़ार हो रहा है, जब तक खुदा हमारी तौबा कबूल नहीं करता हम सतून के साथ इसी हालत में रहेंगे। जब ऐसा मौका आ जाए, खुदा न खास्ता ऐसी स्टेज आ जाए, तो हमेशा दीन इस्लाम का जो दुश्मन होता ना वैसे मौकों से फायदा उठाने की कोशिश करता है। जैसा कि हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, इनके जब कुछ इख्तलाफात हुए रोम के बादशाह ने खत लिखा हजरत अली मुर्तजा को, फिर खत लिखा अमीर मुआविया को कि मुझे पता चला है कि आपस के आपके ताल्लुकात अच्छे नहीं रहे, ए अली तू हमारे साथ शामिल हो जा, बकायदा हम मैं फौज भेजता हूं, अमीर मुआविया की फौज पर हम हमला कर देंगे। यही खत अमीर मुआविया के पास आया। शेर खुदा ने ऐलान कर दिया और रोम के बादशाह को खत का जवाब भेज दिया, फरमाने लगे हमारी घर की बात है, घर का मसला है, अगर तूने मदीना तयबा पर हमला किया। अली फरमाने लगे अमीर मुआविया का मैं सपाही बनकर तेरे साथ मुकाबला करूंगा। ऐसे ही जवाब अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला उन्होंने दिया था, अगर तूने हमला किया मैं अली का सपाही बनकर तेरे साथ लड़ूंगा। सारे मदीने में कोहराम मचा हुआ है, काबिल मालिक से कोई कलाम नहीं कर रहा। एक जगह जिसका नाम गसान था, उस गसान के बादशाह को भी इतला मिल गई, ईसाई बादशाह था, उसने खत भेजा हजरत काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नाम, कासिद खत लेकर आया। काब बिन मालिक ने वो खत खोला, खत में लिखा हुआ था गसान के बादशाह की तरफ से खाता था, मुझे इत्तला मिली है
कि आपका नबी आपसे नाराज है, इतला मिली है तेरा सोशल बाइकॉट कर दिया गया, अगर तू चाहे तेरे नबी ने तुझे छोड़ दिया, तेरी जमात ने तुझे छोड़ दिया, कोई तुझसे कलाम नहीं करता, आओ हमारी तरफ आ जाओ, नबी का दामन छोड़ दो। ऐसी जिंदगी का क्या फायदा जिसमें नबी तुमसे कलाम ना करे, तुम्हारे यार तुमसे कलाम ना करे। ईमान हो तो ऐसा हो। क्या फरमाने लगे ओ जालिम, जवाब दे जा ओ जालिम, मेरा नबी मुझसे कलाम नहीं करता, ये क़यामत मुझ पर टूट पड़ी है। लेकिन जालिम, पांचों वक्त मस्जिद नबी में जाकर नमाज अदा करता हूं, कलाम नहीं होती, दीदार मोहम्मद तो हो जाता है। बहरहाल टाइम थोड़ा रह गया, वो बात मुकम्मल कर रहा हूं। घर के बाहर खड़े थे काबिल मालिक, साहबी आ गए, मुझे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा है, खुश हो गए। फौरन पूछा किस लिए, हुजूर ने फरमाया कि आज के बाद तूने अपनी बीवी से भी कलाम नहीं करना, मैं तेरी बीवी को हुक्म दे रहा हूं कि अपने मियां से कलाम नहीं करना। और हुजूर का पैगाम है कि काब से कहो अपनी बीवी से भी अलग हो जाए, नबूवत की तरफ से कलाम बंद, सारे मदीने वाले कलाम नहीं कर रहे, ससुराल वाले भी कलाम नहीं कर रहे, आखिर में ये हुक्म भी आ गया बीवी से भी बात नहीं करनी, अलग हो जा। फरमाबरदारी भी तो देख, काब गाने लगे, हुजूर ने ये तो नहीं फरमा दिया कि बीवी को तलाक दे दूं, अगर हुजूर का ये फरमान है मैं बीवी को तलाक देने को तैयार हूं। उनका नहीं, हुजूर ने ये नहीं फरमाया, बस कलाम नहीं करना, ऐसे कलाम नहीं करना। और हुजूर फरमाते थे यहां से चली जा। उसने बच्चे उठाए, अपने मेके चली गई, अब बेचारा अकेला रह रहा है, नबी भी नाराज, नबी का रब भी नाराज, नबी के सहाबा भी नाराज, काब के यार दोस्त भी, सब ने कलाम छोड़ रखा है। आते हैं मस्जिद नबी में, दरमियान की बात छोड़ रहा हूं, दो तीन मिनट बाकी रह गए। हजरत काब फरमाते हैं रजी अल्लाह तआला अन्हु, एक मरतबा जब मस्जिद नबी में रोता रोता आया, इमामुल अंबिया ने फरमाता हाल, और काब बिन मालिक आ मेरे करीब आ जा, मैं करीब हुआ हूं डरते डरते, मुझे डर लग रहा था कहीं हुजूर ये ना फरमा दे मेरा मदीना छोड़ दे, मैं करीब चला गया, इमामुल अंबिया ने फरमाया और करीब हो जा, और करीब हो गए, इमामुल अंबिया ने फरमाया काबिल मालिक लगता है 50 दिनों में एक लम्हा भी तेरा ऐसा नहीं गुजरा जिसमें तूने अपने रब का दरवाजा ना खटखटाया हो। हजरत काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खामोश हो गए, मजली करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत काब बिन मालिक को अपने सीने मुबारक के साथ लगा लिया। उधर दो दूसरे सहाबे किराम है, उनको भी बुला लिया गया। मजली करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने
حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سینے مبارک کے ساتھ لگا رکھا ہے, فرمایا کعب المالک تجھے مبارک باد دیتا ہوں. صحابی نے فوراً آنکھیں اٹھائیں, ادھر نبوت کی آنکھیں اٹھی ہوئی ہے, کعب المالک کی آنکھیں بھی اٹھی ہوئی ہے. حضرت کا فرماتے ہیں میری آنکھوں میں آنسو ہے, میں نے جب حضور کی طرف دیکھا نبوت کی آنکھوں میں بھی خوشی کے آنسو تھے. فرمایا کعب المالک خدا کا پیغام آ گیا, اتنی بڑی آزمائش میں مبتلا کیا ہے, آپ نے کلام چھوڑ دیا, آپ کے صحابہ کرام نے کلام چھوڑ دیا, لیکن کعب نے نہ تجھے چھوڑا ہے, نہ نمازیں چھوڑی ہیں, نہ مدینہ چھوڑا ہے, نہ مسجد نبوی چھوڑی ہے. میں خدا سفارش کرتا ہوں او میرے محبوب ان تینوں کو معاف کر دو, میں خدا نے بھی معاف کر دیا ہے. وَالصَّلَاةُ الَّذِينَ خُلِّفُوا حَتَّى إِذَا ضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ, جب زمین ان پر تنگ ہو گئی, سب نے سوشل بائیکاٹ کر دیا, نبی نے کلام چھوڑ دیا, صحابہ کرام نے چھوڑ دیا, ثم تاب علیہم لیتوبوہ, یہ توبہ کرتے رہے, میں خدا نے ان کی توبہ کو قبول کر لیا. کیسے لوگ تھے, غلطی ہو گئی, معافی پھر ایسی ملی کہ خدا تبارش کر رہا ہے اپنے محبوب سے, محبوب معاف کر دے, میں خدا نے بھی معاف کر دیا. دعا فرمائے اللہ العالمین عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب.